फाइजेलिस मिनिमा, जिसे रानतिंडोरा, छोटी भूटी या कंटीली चेरी के नाम से जाना जाता है, एक औषधीय पौधा है। इसमें सूजन रोधी गुण होते हैं जो गठिया और मांसपेशियों के दर्द को कम करने में मदद करते हैं। यह रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में सहायक है, जिससे यह मधुमेह रोगियों के लिए लाभकारी है। इसके जीवाणुरोधी और एंटीवायरल गुण संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। यह यकृत, लीवर को डिटॉक्सिफाई कर उसे सुरक्षित रखता है। यह एक प्राकृतिक मूत्रवर्धक डायूरेटिक है जो शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में सहायक है। घाव भरने की क्षमता के कारण इसे पारंपरिक रूप से चोटों पर लगाया जाता है। इसके अलावा यह रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने और श्वसन समस्याओं जैसे अस्थमा और खांसी के इलाज में भी उपयोगी है।